एक अच्छा व्लॉग बनाने के लिए एक कहानी चाहिए होती है और कहानी बताने के लिए बंदा खुद अच्छे मूड में चाहिए होता है। तो ऐसा करते हैं, हम पहले फ्रेश हो जाते हैं। कैसे सुबह की 5 बजे, आज मैं बहुत जल्दी उठ गया हूँ, एकदम सुबह सवेरे, एक घड़ी गलत टाइम पे। तो बता रहा हूँ, आप बाहर देख लो, बाहर भी नहीं जाने दो। तो आप भरोसा करें ना, मेरा सुबह की 5 बजे है और मैं उठ गया हो गया। मैं जाऊँगा, फ्रेश होऊंगा और फिर फ्रेश होकर आता हूँ। उसके बाद मैं आपको कहानी सुनाते हैं यार, ये कहानी ज़रूरी है। हाँ भाई, कहानी सुनाते हैं, बट पहले मैं दुकान जा रहा हूँ। किसकी दुकान? अरे भाई, मेरी खुद का शॉप है। मैंने आपको बताया नहीं? रुको यार, उस पर मैं कल व्लॉग डालता हूँ। हाँ, कल डाल दूंगा पक्का। बट अभी के लिए मैं शॉप जाता हूँ, तो फिर आज हम रिवील नहीं करते मेरी दुकान कौन सी है, कहाँ है, क्या है। अभी जो मुझे पर्सनल जानते हैं उनको तो पता है, बट जो नहीं जानते उनको नहीं पता है, तो उनको पता करेगा, ब्लॉग देखना पड़ेगा। और कल का ब्लॉग देखने के लिए कल तक इंतजार करना पड़ेगा। तो तब तक आप आज के ब्लॉग देख लें। अरे आने का मैं कहानी सुनाते हैं, मैं तो क्या है, मैं जादू से आ जाऊंगा, मुझे आधा घंटा लगेगा, बट आपको स्क्रीन पे तो 10 सेकंड में हो जाएगा। तो आज की कहानी इज अबाउट गुड ट्रैवलिंग। मतलब अच्छी कहानी है, ट्रैवल से रिलेटेड कहानियाँ अक्सर अच्छी होती है। तो आई एम गोइंग टू बाय माई न्यू ट्रैवलिंग गियर। मतलब सोच रहा हूँ कुछ तो भी लेना है, चीज़ नहीं बताएंगे अभी तक, क्योंकि कंफर्म नहीं है मैं बाय कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। और करूँगा तो मतलब कब तक, तब चलो यार थोड़ा सा दे ही देते स्पॉइलर कि वो आने वाली है, मतलब कंफर्म है, इट्स गोइंग टू कम। तो अभी जब तक हमारा पार्सल नहीं आता है और सब सेटअप नहीं होता है, तब तक मैं आपको क्या आने वाला है वो नहीं बताऊंगा। बट ट्रैवलिंग के लिए और मेन क्या होता है? बाइक। बाइक कैसी चाहिए? एकदम अच्छी हालत में। मतलब अगर आपको समझो, अगर पहाड़ चढ़ना है तो फिर आपकी हेल्थ तंदुरुस्त चाहिए ना, आप चेकअप वेकअप करा के फिर जाते हो ना, स्नोई रीजन में या माउंटेनियस रीजन में। तो बस वैसे मैंने, मेरी बाइक की थोड़ी तबीयत खराब थी तो उसको अस्पताल में पार्क किया। तो उसका जो चेन सेट था ना, वो खराब हो चुका था। मतलब ऑलमोस्ट आई राइड इट फॉर 21-22,000 किलोमीटर्स। तो उसका पूरा स्प्रॉकेट, दोनों स्प्रॉकेट और चेन वेयर आउट हो गए थे, और वेयर आउट होने की वजह से उनमें से खड़र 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 आवाज आने लगा था। मतलब इतना गंदा आवाज, ऐसा लग रहा जनरेटर चला रहा। तो जनरेटर वाली फीलिंग से छुटकारा पाने के लिए हमने सोचा कि हम जाके इसका चेन सेट बदलवा लेते हैं। तो फिर हम पहुंचे हमारे 70 भाई के पास में। मेरे पर्सनल मैकेनिक, मतलब मैं अगर मेरी टू व्हीलर का काम कराना है तो 70 भाई को छोड़ के मेरा काम कहीं पे नहीं होता है। मतलब अपन जाते ही नहीं है। तो हम जाएंगे 70 भाई के पास, गाड़ी लगाई। मैं हर स्पेयर पार्ट जेन्युइन शोरूम से बाय करता हूँ, बट शोरूम में काम नहीं कराता बिकॉज आई डोंट ट्रस्ट दोज गाइस। बहुत खराब काम करता है। मेरा एक्सपीरियंस, पर्सनल एक्सपीरियंस खराब रहा है। मैं बोल नहीं रहा हूँ कि सब जगह पे खराब होता है, बट जिस प्लेस पे मैं रहता हूँ वहाँ पे मुझे लगता है कि काम इतना सही नहीं होता है। तो इसके लिए आई ऑलवेज ट्राई टू गो पर्सनल मैकेनिक, मतलब आउटसाइड ऑफ शोरूम। और उनका काम भी बहुत जेन्युइन है और काम भी बहुत अच्छा है। तो इसके पहले एवेंजर का चेन नहीं बदला है। मैं ना शोरूम से लाया, मैं उन्होंने इसी दी होता जितना काम है ना उतना बोल के मोकला है।
नहीं नहीं जा ही नहीं रहा। देख ना आप देख ही रहे हो कि बढ़िया तरीके से उन्होंने खोला वगैरह, ये चेन सेट चेंज किया, और इसके बाद में मेरा जो बाइकिंग एक्सपीरियंस था वो इतना आला हो गया, मतलब मैं बयां ही नहीं कर सकता क्या फ़र्क होता है स्पेयर पार्ट्स नए लगाने के बाद में और बाइक को मेंटेन करने के बाद में। अगर आप लॉन्ग ट्रिप पे जा रहे हो ना तो आपकी बाइक एकदम तंदुरुस्त और बढ़िया होनी चाहिए, तो उसमें कोई आवाज़ ना आए, कोई ऑयल लीकेज ना हो, कोई स्पिल ना हो, सारे पार्ट्स प्रॉपर हो, ब्रेक प्रॉपर कंडीशन, एवरीथिंग शुड बी फाइन। अभी इसका एक चेकलिस्ट होता है, अगर आपको लगे तो टिप्स एंड ट्रिक ट्यूसडे की वो चेकलिस्ट वाली वीडियो मैं बना दूंगा, लगता है बना ही दूंगा ना यार, आप लोग भी तो बाइक के शौकीन हो ना, इसलिए तो आप इस चैनल पे हो, तो मैं वो वीडियो भी डाल दूंगा। बट आपको एक बता रहा हूँ कि दिस इज द गुड लिस्ट टू फॉलो, और ये सारी चीज़ें आपकी जब बाइक में प्रॉपर होना, तो आप राइड करते हो, राइड करने का मजा आता है, राइड सेफ होती है, एंड लाइफ इज मोर इम्पोर्टेंट देन बग्स ऑफ मनी, बिकॉज स्पेंडिंग योर व्हीकल इट गॉन ट्रैवल विथ यू, और वो आपका प्रायोरिटी है यार। तो मेंटेन व्हीकल, मेंटेन योर सेल्फ, जैसे आप खुद का केयर लेते हो गाड़ी का भी केयर लीजिए, आपका सफ़र बहुत अच्छा रहेगा, आप सफ़र नहीं करोगे उसमें। तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी घर पे रहे, सेफ रहे, सुरक्षित रहे। हाँ मैं ट्रैवल कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, आपको दिखाता हूँ कि यार कितना मज़ा आता है, जला नहीं रहा हो बट चलिए, हम थोड़े से नियर फ्यूचर में एक ट्रिप करने वाले हैं, तो ट्रिप ब्लॉग करेंगे और आपको मज़ा आएगा। मज़ा आएगा तो शेयर करना, और शेयर करेंगे तो मेरा सब्सक्राइबर बढ़ेगा, कमेंट्स बढ़ेंगे। नीचे आप कमेंट कर नहीं रहे हो आजकल वीडियो में, और लाइक भी नहीं कर रहे हो, तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो, प्लीज़ शेयर कर दो, और अपने फ्रेंड्स को बोलो सब्सक्राइब कर दे। ऐसे ही यार अच्छा लगता है। चलिए बाय, टेक केयर, घर पर सेफ रहे, सुरक्षित रहे। आज का क्या कि जिंदगी में नेवर टेक एनी पर्सन, एनीथिंग और एनीथिंग, तो कोई भी चीज़ को नेवर टेक ग्रांटेड इन योर लाइफ, बिकॉज जब तक वो आपके साथ है, आपकी चीज़ आपके पास में है, वो अच्छे से चल रही है, या आपके रिश्ते अच्छे हैं, तो मतलब अच्छे ही हमेशा रहेगा ज़रूरी नहीं है। तो जब तक ये केयर लीजिए, ट्राई टू मेंटेन दोज थिंग्स और रिलेशंस और द पर्सन इन योर लाइफ, बिकॉज व्हेन यू मेंटेन दे स्टे हेल्दी एंड फॉर अ लॉन्ग रन। इफ़ यू टेक ग्रांटेड कि यार ये तो है यार, कुछ नहीं होने वाला, तो कब हाथ से फिसल जाएंगे ना पता भी नहीं चलेगा। तो ट्राई टू डू एफर्ट्स फॉर द थिंग यू हैव। टू स्टोरी ब्रो।